आइए जानते हैं मूवीज में साउंड इफेक्ट कैसे बनाए जाते हैं। ये जान के आपका रिएक्शन कुछ ऐसा होगा। क्या बात है सर, क्या बात है नंबर सर। फर्स्ट, मूवीज में जो बारिश पड़ती है वो उसकी असली आवाज होती नहीं है, उसे कुछ ऐसे रिकॉर्ड करते हैं। नंबर सेकंड, मैंने कभी नहीं सोचा था मूवीज में हॉर्स के दौड़ने की आवाज वो तो उसकी असली आवाज होती नहीं है, वो तो कुछ ऐसा कोकोनट को पटकने की आवाज होती है। नंबर थर्ड, मूवीज में कबूतरों के उड़ने की आवाज तो आप सबने सुनी होगी, वो तो उसकी असली आवाज होती नहीं है, उसे कुछ ऐसे रिकॉर्ड करते हैं।